भुवनेश्वर में नकली कफ सिरप जो जबत घटना होता तापर कमिशनरेट पुलिस टी एक्टिव होइछे और विश्व सिरापर मायाजाल केते बाट पर्यंत लंबी से नहीं पुलिस आंतराज्य डील जो चेर केते बाट पर्यंत लंबी खोजा आरंभ कर अहमदाबाद जीव कमिशनरेट पुलिस कारण भुवनेश्वर बरमुंडा बस स्टाण्ड रु जो व्यापक कफ सिरप जबत करा जो पेटी पेटी कफ सिरप जबत करा ये दुई जन जो चित्र आप देखुं जड़े हूँ ऑटो ड्राइवर और आउ जड़े हूँ से मेडिसिन फार्मा काम कर गोटे पिलाटे जहाँ को दायित्व दि जाइए जे कफ सिरप नहीं कि बस स्टाण्ड रे एठी पहुँचे देवाई सी ऑटो धरिकी आसीथिला एवं पुलिस आबडरे ए दुई जन पड़ी सेमानकु पुलिस पचरा उचरा करिछि किंतु अहमदाबाद रु व्यापक परिमाण रे कफ सिरप आसुथिला एवं अहमदाबाद जाइकी कमिशनरेट पुलिस ए सबुर तदंत करिबा प्रकृत रे कफ सिरप काहेकि आसुथिला किए मगौथिले काहेकि मगौथिले से संपर्क में अधिक सूचना सहित आम प्रतिनिधि नीरद पट्टनायक रही नीरद टीवी रे जो विजुआल चली गत काली जो ऑटो ड्राइवर एवं से फार्मार जो पिलाटी जहाँ निर्देश थिला जे से आसो ये कफ सिरप पहुँचईदब ताकू पुलिस अटक रखी पचराउचरा करुँच जे मुख्य रही जो मान इशारा ये सब चलूला से बर्तमान सामना को आसिले कि नहीं। देखो पुलिस तो विभिन्न स्थान में छापा मारी घर नयागढ़ जिले में बोली जमापड़ी ए कफ सिरपर जी किंगपिन जी आनी विभिन्न समय चोरारे आणुले कारण ए कौन कागजपत्र नाला चोरारे आनी नयागढ़ ठार आरंभ कर दशपल्ला बौद्ध एवं बलांगीर यही सब अंचल को पठाऊले कारण सेठारे जो लेबर क्लास लोक मैंने ये कफ सिरप को पीऊले आप जानते पूर्वर कोरेक्स बोली गोटे कफ सिरप आसला जहाँ थंडा ज्वर काश व्यवहार होता किंतु परवर्ती समय कोरेक्स कफ सिरप को लोक मैंने जो निशा आकार रे व्यवहार कले जहाँफल गोटे स्ट्रिक्ट राज्य सरकार गोटे स्ट्रिक्ट लेटर आइला जे बिना जो डाक्तर परामर्श रे कि बिना डाक्तरी चिठारे कोरेक्स जी बिक्री करिवो ता विरोध में दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करा जिवो। एबे जो जमापड़ी ये जो वर्तमान जो मिली जो निशा द्रव्य मिशा जाऊला से ताकू वर्तमान जो रही फार्मास्यूटिकल फोरेंसिक लैबोरेटरी अच्छी से लैबोरेटरी को पठाजी बोली जहाँ बर्तमान किछ समय पूर्वर जी रही ड्रग इन्स्पेक्टर सी आसी सी कहते जे ये सब जो कफ सिरप उपात अंचल में विशेषकर लोक मैंने व्यवहार करुँच तार कारण हूँ से अधिक पैसा नहीं विदेशी मद पीवा कि कौन प्रकार अन्य ड्रग्स व्यवहार करवा तेणु दिन जाक परिश्रम कर राति की जिते से घर को फेरुंट मात्र 30-40 टंकार गोटे कफ सिरप पाई एवं ताकू पीदे से आराम से जो निशार जो अनुभूति से पाँच एवं निशारे शोई पड़ुंट ताकू केमती बंद करा जो ड्रग्स आड़ को मुहाऊँगी वर्तमान विभिन्न जिला ताकू केमती बंद करा ये पुलिस पक्षर हो ड्रग्स विभाग पक्षर हो कड़ाकड़ी निर्देश अच्छी जोटी एभली चोरारे निशा द्रव्य कफ सिरप मिलूँ ताकू कैंसल करा जाऊ एवं एमएस फार्मा जो रही एमएस फार्मार लाइसेंस कैंसल करने किसी समय पूर्वर ड्रग इन्स्पेक्टर सूचना देकी जाइए तार लाइसेंस कैंसल करा जिवो एवं से व्यक्ति जी मालिक ये तो मोहरा एमाने आणुथिले पठाउथिले जो माने मेन किंगपिन जी कलिकतारू ये जिन आनुला विशेषकर कलिकता एवं जो रही गोवा ये अंचल ये जिनस तैयारी करा जाए बोली ड्रग इन्स्पेक्टर जहाँ कहते एवं तैयारी करा जाए विशेषकर कलिकतारू ओडिशा को कफ सिरप आसे गोवारू मध्य कलिकता को आसे कलिकतारू सब सप्लाई दि जाए एवं कलिकतारू आसी भुवनेश्वर जो पहुँची ता देहरे जो रही जो कोडेन फॉस्फेट रही कोडेन फॉस्फेट नामक गोटे निशा जो मिशा जाए ता देहरे कोडेन फॉस्फेट से कोडेन फॉस्फेटर परिमाण मात्र 0.5 मिलीग्राम थाए एवं ता देहरे एमाने जो कंपनी बोतल को खोली टिकर फिकर किसी बदलाती टिकर से थाए केवल सील खोली ता देहरे से माने भर्ती करती जो अल्फ्रामेड एवं जोलाम अल्फ्रामेड अल्फ्राजोलाम जो 0.5 mg से टैबलेट को गुंड करी से छाड़ती एवं जहाँफल से जो
कफ सिरप को पीले लोक मान अधिक निशा होता है अधिक समय से माने निशार ये जापारती एवं ये जिनस को खाई अनेक लोक देखा जाइए अतीत में कहार गोड़ हाथ केम्पा हो किए निशा खाई जो हार्ट बेमारी भली बेमारी बाहरी कि किडनी टमाक ये सब नष्ट हो जाए तेणु या अधिक परिमाण यहाँ केवल रोगी दुई दुई चामच प्रत्येक दिन सकाଳେ गोटे चामच राति गोटे चामच जो मैंने थंडा जर काश से उद्दिष्ट किंतु जो मैंने निशाड़ी से मैंने बटल पी जाती गोटे बटल जदि 5 मिलीग्राम रोची निशा जदि जड़े चामचे खाऊँ सी राति शोपड़ साधारण लोकटे शोई जाऊँगी निशारे तेणु जो निशाड़ी बोतलटे टेकी दूसरी निश्चित भाव में अधिक निशा हम तेणु या निशा हिसाब से व्यवहार करने जो फार्मास्यूटिकल जो मैंने अच्छा निज ना नकली फार्मास्यूटिकल लाइसेंस बाहर करी से माने ये सब कार्य करते जितेबाला धरा पड़ती तांकर लाइसेंस कैंसल हुए लाइसेंस कैंसल हेल्ले कौन असुविधा नहीं कारण से माने गोटे नुह नयागढ़ में से व्यक्ति जी यार किंग पिन तांकर नयागढ़ में गोटे फार्मास्यूटिकल कंपनी अच्छी ता जरिया विभिन्न स्थान को से साधारण भाव में मेडिसिन पठाती बोली जहाँ पुलिस सूचना दी तेणु ताकू धरिया पर सी जिनस कौटू आसला कौटिकी जाऊला कौ जिले सी दौले सी सबूर पर्दाफाश हो पार अंपटे जो देखिए भरतपुर थाना पुलिस बर्तमान 24 जो 24 धराईला बटल 24 बटल 10 पैकेट से 24टा बटल बाहर करी जो रही लैबोरेटरी की पठाऊँगी से टेस्ट हम ए केते परिमाणर निशा थिला एवं जो लिखाई जो जी कंटेंट लिखाई से कंटेंटर निशा रही ना आदि किसी मिश्रित होती जहाँफल लोक मैंने पीले आपको अधिक निशा हम को नहीं कि तो आम अनेक खबर परिवेषण करें बलांगीर एवं से पश्चिम ओडिशा जो भाई कफ सिरप कला कारबार चलता से खबर आम सामना को आनीचे बर्तमान भुवनेश्वर रे एक नकली कफ सिरप जबत घटना पेटी पेटी एक कफ सिरप जबत घटना निहाती रूपे गोटे बड़ प्रश्नवाची सृष्टि करिछि जे एक कफ सिरप चोरा चालान एवं ए राकेटर चेर केवल पश्चिम ओडिशा रे नथला कि सेपट बेल्ट रे कार्य करा जाउ नथला बर्तमान उपकूल अंचल रे मध्य एहार कारबार व्यापक भाव चली निरद किछि रिएक्शन हस्तगत होइछि आसुन देखिबा 30 तारिख रे से हमर बरमुंडा बस स्टैंड रु 1600 माने 20 बॉक्स 20 बॉक्स कफ सिरप बॉक्स सीज कराइला पुलिस द्वारा भरतपुर पुलिस आउ से आफ्टर इन्वेस्टिगेशन जना पड़ा कि रसुलगढ़ गोटे फार्म से फार्मा MS फार्मा केयर इंडिया तार प्रोप्राइटर प्रवीण कुमार दास तो तांकोटू से जो कोडिन कफ सिरपटा आसिक से नयागढ़ सप्लाई बरमुंडा बस स्टैंड आसला तो ताको धराई से मैंने सीज कराई आ 2 जन को अरेस्ट कराई आ से जो प्रोप्राइटर बर्तमान नहांती से एब्सकॉन्डिंग अच्छा तो इन्वेस्टिगेशन चली आम से ड्रग लाइसेंस जो मान अच्छी सब रेड करूँ एज पर द लॉ आम एक्शन से आम पुलिस पठे लैबोरेटरी आम स्टेट लैबोरेटरी को आफ्टर टेस्ट रिपोर्ट आसला जना पड़े ओरिजिनल डुप्लिकेट आपण शुणुले किभଳି भाबे केते पेटी जबत होईछि केते परिमाण जबत होईछि एवं अपेक्षा रही पुलिस कार्यानुष्ठान को निराद पुलिस कार्यानुष्ठान केबे सुधा केबे अहमदाबाद जीव केबे एठी ओडिसा रे जो मानकर संपृक्ति रही जोठी ए जिनसा से पहुंचतिला जोठू अन्य राज्य को जाउतला से माने सब चिन्हट हे गलनी कि नहीं देखो सी तो बर्तमान मेन जी मुख्य सी धरा पड़े ये सब जिन कौटू आसला कौटी दिखाला कौ जिले में बर्तमान सुधा भी अच्छी से दुकान उपर चढ़ाऊ बजे ड्रग इन्स्पेक्टर किसी समय पूर्व कहते आज से किसी जगह चढ़ाऊ करेंगे एवं ता सहित जो कफ सिरप आसवा स्थान रहा स्थान एवं जीवा स्थान ये सब स्थान मानक बर्तमान चढ़ाऊ करा चढ़ाऊ पर जना पड़ो जे प्रकृत में
कौ कौ जिले में केते कफ सिरप एमानी देइछंती कौ दुकान रे देइछंती एवं से दुकान में केते स्टॉक अच्छी स्टॉक वेरिफिकेशन करा जो माने बिना बिल रे कफ सिरप रखिथिबे सेमानकर दुकान रो लाइसेंस को बारजाप्ति करा कैंसल करा बोली जहाँ ड्रग इन्स्पेक्टर सूचना देते तेणु या कार्यकारी केते दूर होउची जो फार्मा रही चकई चियाणी रे मंचेश्वर थाना अधीन में सेठी भरतपुर थाना पुलिस काली चढ़ऊ करता सेठू 4 पेटी कफ सिरप जबत कराइला सेठी किंतु कहीं नथिले सेठी केवल जिनस स्टॉक करा जाउथला थुआ होता केवल गोटे फार्मार बोर्ड मराई स्टॉक कराउथला पाखाकर लोक भी कहीं जानवर अवकाश नहीं कारण माल आसला माल गला औषध आसूची औषध पेटी जाऊँगी कहीं भी सन्देह कर प्रश्न उठुनी किंतु ता भितर माने ढोल भितर मूषा लुचिकी रही किए कहीं जान तेणु ताकू वर्तमान पूरा जी यार किंगपिन ताकू गिरफ करिवार अछि एवं तांको जरिया रे केते जगह को एक कफ सिरप सप्लाई दिया जाउतला एवं केते लोक एथिरे खेती होइछथि तार मध्ये गोटे माने चिंता करिवार अछि जे केते लोक एथिरे याकू पिउछथि एवं ड्रग एडिक्ट होइछथि एवं जो माने नै कि बिक्री करछथि तांको विरुद्ध रे मध्ये दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करिवार आवश्यकता रही। मनोज बहुत बहुत धन्यवाद निरद समस्त सूचना पाई। दर्शक बंधु कफ सिरप किभली भावे मारात्मक एवं केते परिमाणर पीले केमिति निशा होता है एवं बोतल बोतल पी जाउछंती एवं युवपीढ़ी पाखरे यह बेसी पहुँचुची जहाँ सबुठु बड़ अधिक मारात्मक एथिरे लिवर खराब हो जाउछे किडनी खराब हो जाउछे किंतु आपण जेतबे पिउथिबे ता जणा पड़िबो ना एवं तुरंत एने कार्यानुष्ठान ग्रहण करिवार आवश्यकता रहिछि एवं कमिशनरेट पुलिस मध्य सेतिकी तत्परता प्रकाश करिछि आरंभ करिछि सेही दिगरे तदंत।